रिश्तों के बाजार में आजकल वो लोग हमेशा अकेले पाए जाते हैं जो दिल और जुबां के सच्चे होते हैं। खुद को बिखेरने मत देना कभी किसी हाल में, लोग गिरे हुए मकान की ईंटें तक ले जाते हैं। अजीब तरह के लोग हैं इस दुनिया में, अगरबत्ती भगवान के लिए खरीदते हैं और खुशबू खुद की पसंद की तय करते हैं। अच्छी किताबें और अच्छे लोग तुरंत समझ नहीं आते, उन्हें पढ़ना पड़ता है। मैदान में हारा हुआ इंसान फिर से जीत सकता है, लेकिन मन से हारा हुआ इंसान कभी नहीं जीत सकता। सब कुछ हासिल नहीं होता जिंदगी में, यहां कभी किसी का कास तो किसी का अगर रह ही जाता है। किसी भी रिश्ते को तोड़ने से पहले एक बार अपने आप से जरूर पूछ लीजिएगा कि आज तक उस रिश्ते को निभा क्यों रहे थे। उंगलियां ही निभा रही हैं मोबाइल पे रिश्तों को आजकल, जुबां को अब निभाने में बड़ी तकलीफ होती है। इंतजार करने वाले को सिर्फ उतना ही मिलता है जितना कि कोशिश करने वाले छोड़ देते हैं। उस इंसान पर भरोसा करो जो आपके अंदर तीन बातें जान सके, मुस्कुराहट के पीछे दुख, गुस्से के पीछे प्यार, चुप रहने के पीछे वजह। नियत कितनी भी अच्छी हो, दुनिया आपको दिखावे से जानती है, और दिखावा कितना भी अच्छा हो, भगवान आपको आपकी नियत से जानता है। 20 साल की उम्र में व्यक्ति का चेहरा नजर आता है, वो प्रकृति की देन है। 30 साल की उम्र में चेहरा जिंदगी के उतार चढ़ाव की देन है, लेकिन 50 साल की उम्र का चेहरा व्यक्ति अपनी कमाई से निकालता है। अच्छे काम करते रहिए, चाहे लोग तारीफ करें या ना करें। आधी से ज्यादा दुनिया सोती रहती है, सूरज फिर भी उगता रहता है। जिस दिन आपने अपनी जिंदगी को खुलकर जी लिया, वह दिन आपका है, बाकी तो सिर्फ कैलेंडर की तारीखें ही रह जाती हैं। भगवान के हर फैसले पर खुश रहो, क्योंकि भगवान वह नहीं देता जो आपको अच्छा लगता है, बल्कि भगवान वह देता है जो आपके लिए अच्छा होता है। अच्छे किरदार, अच्छे संस्कार और अच्छे विचार वाले लोग हमेशा साथ रहते हैं, दिलों में भी, लफ्जों में भी और दुआओं में भी। जीवन के अच्छे दिनों में कभी उन लोगों को ना भूले जो जीवन के बुरे दिनों में आपके साथ थे। समय अच्छा हो तो आपकी गलती भी मजाक लगती है, और समय खराब हो तो मजाक भी गलती बन जाती है। उनके साथ जरूर रहो जिनका वक्त खराब है, पर उनका साथ छोड़ दो जिनकी नीयत खराब है। लाइक जरूर करें अगर आपके दिल को थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो। कमेंट जरूर करें। थैंक यू सो मच।